नमस्ते। हम हम लोग दिखा रहे थे कि हमारा ज़मीन पर जो भी धान का बहुत सारा अच्छा धान हुआ था, और आपको दिखाए थे भी कि पानी आ रही है और पानी भी आ गया। बाढ़ आने के वजह से ये देखिए सारी ज़मीन पर सारे धान नष्ट हो गए और साल भर किसान कुछ भी नहीं पाएगा। देखिए सारे धान सब नष्ट हो गए हैं। फिर